तो मैं हूं मोहम्मद इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा चैनल अब्बास व्लॉग। और आज की डेली रूटीन आपके साथ शेयर करता हूं। आपको दूध वाली बकरियां दिखाता हूं और सफाई वगैरह की रूटीन ये डिटेल बताता हूं। ये 1.5 मरला की तकरीबन छत है और इस पर मैंने 5 बकरियां रखी हुई हैं, 2 बकरियां और 3 बच्चे हैं। तो आए वीडियो स्टार्ट करते हैं, आपको दिखाते हैं जी बच्चे और बकरियाँ। तो फ्रेंड्स आज छत पे सारी सफाई की है बकरियों की। जो गंद वगैरह था ना वो ये देखें, ये बकरियां जो गंद वगैरह था वो मैंने डाल के वो बोरे में, एक बोरा मैंने बाहर रख दी है, अभी दूसरा बोरा जो है वो इसमें गंद डाल रहा हूँ। तो माशाल्लाह जी ये दूध वाली बकरियां दोनों, वो और ये बच्चे हैं, वो माशाल्लाह मेल ब्रीडर है। मैं आपको दिखा दूँ, ये फॉर सेल है जी, मेल ब्रीडर भी फॉर सेल है। और बकरी जो है ना ये मक्खी चीनी भी फॉर सेल है। ये पठ जो है ना ये चेक कर ले, माशाल्लाह पठ बड़ी खूबसूरत है, ब्लैक बीतल में आ रही है ये। और वो वाला बकरा जी नागरे में आ रहा है। ये देखें, ये अब माशाल्लाह खा के तो बिल्कुल जो है ना वो बैठे हुए हैं पेट भर के। और ये अभी थोड़ा थोड़ा जो है ना वो साथ में खा रही हैं बकरियां। तो लूसन आज लूसन यार सस्ता था तो इसलिए मैं ले आया हूँ। कल मैंने और ज़्यादा लेके आना है ताकि ना बकरियों के एक माह जो है ना वो गुजर जाए आसानी से। ये देखें माशाल्लाह बकरियाँ बड़े शौक़ से खा रही हैं, जब खुश्क हो जाएगा ना और ज़्यादा शौक़ से खाएंगे। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।